कि जब मैं हद से आगे बढ़ गया था आशिकी में, यानी जिंदगी को ले रहा मजाक ही में, फिर मजाक ही में मिल गया सब खाक ही में, छू कर आया मंजिलें तो तन्हा था मैं वापसी में। जैसे फूल तोड़े होंगे तुमने झोली भर के, मैं वो फूल जो के रह गया था शाख ही में। जैसे ख्वाब ही में ख्वाब गाहे आंख ही में, पल से पल में क्या हुआ तुम रह गए बस याद ही में। एक सवाल मचलता है मेरे दिल में, कभी तुझे मैं भूल जाऊं या तुझे मैं याद करूं। तुझी को सोच के लिखता हूँ जो भी लिखता हूँ, अब लिख रहा हूँ तो फिर क्यों ना एक सवाल करूं। मैं इस सवाल से गम को बदल दूं खुशियों में, पर इन बेजान सी खुशियों से क्या कमाल करूं। पर अब सवाल भी कमाल तू संभाल ले फिलहाल, ये सवाल बेचा चाल क्या मैं चाल चलूं। चाल चल तू अपनी, मैं तुझे पहचान लूंगा, मैं अपनी मैं यारे यारे गाइस, तो आज मैं तुम सबको बताने वाला हूँ कि तुम लोग कैसे ग्रैनी के हाथों मर के अगले दिन तुम लोग जब भी पैदा होगे तो तुम्हें ग्रैनी ऑलरेडी मरी हुई मिलेगी। तेरा खोपड़ा फाड़ दूंगी मैं, जब देखो मुझे मारने पे लगा रहता है। इग्नोर करो यार इसको। अच्छा बेटा, जब तेरे को व्यूज चाहिए होते तो पूरी दारू पींदी बाली तो लाल टॉप पाली, किते हो ना जावे टल्ली में तो जानी ना सवाली। मैं क्या डांस करेंगी ना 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 ना, रोमांस करेंगी ना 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 ना। मैं तेरा बॉयफ्रेंड तू मेरी गर्लफ्रेंड, नो मैनू कहंदी ना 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 ना। रुकते जा मेरी गल तो सुन ले, तू मैनू कहंदी ना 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 ना। देखी पहली वारी लगे हद दी शिकारी, उन्हें कूरी जही वट्टी मेरी लथ गई सारी। मैं कप कूड़ी वेखी पहली वारी लगे हद दी शिकारी, उन्हें कूरी जही वट्टी मेरी लथ गई सारी। मैं का प्यार करेंगी ना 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 ना, मार दवेंगी ना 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 ना। मैं तेरा बॉयफ्रेंड तू मेरी गर्लफ्रेंड, नो मैनू कहंदी ना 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 ना। रुकते तब
कोई नहीं था मेरे साथ में रोने को, आईने में बैठा गुरु था बस। कहते थे लोग तेरे बस की नहीं था, मेरा दिल भी नादान था, मानता सच पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती। अब कहता है आईना, कहते हैं बड़ी बातचीत इंडस्ट्री के लोगों से, पूरी पिक्चर बची है अभी प्रोमो देख। मेरे किस्से सुनोगे तो रो दोगे, लश्करी खुशी बकचोदी दोनों से भली बात थी। हमें रोका था बहुतों ने, परिवार कुछ मुझे तुम क्या रोकोगे। बिस्तर बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। संगीत को सब किया समर्पित, लिखे दिल से गाने हैं मेरे अमर गीत। बिगी पाक को सुन गया सफर बीत, मेरी बातें है रोनो कलर ग्रीट। मेरी माँ से पूछना मेरे बारे में, बाप से लड़ी वो बेटे को गाने दे साथ में खड़ी। मैं उसके सहारे से तो कैसे सोचा कि तूने हम मारेंगे। कितनी दफा मैं गिरा, कितनी दफा मैं उठा, कितनी दफा खुदा ने मुझको दुआ में सुना। कभी नहीं रुका झुका नहीं, कभी नहीं मुड़ा बुड़ा मैं, कभी नहीं किसी के बारे कभी नहीं बोला बुरा मैं। डैम मेरी आंखों पे पट्टी बांध, मुझे देखना नहीं है करूँ अब की बात। हम दोनों बनाने चले गए लेगेसी एक बीट पे खुशी। And the winner of OHC Change Season 1 is Khushi!